Assalamu alaikum ji. Hi there everyone. Today we got a C10 Nokia which need a LCD replacement. हमारे पास आज एक जी C10 Nokia जिसकी हमने LCD चेंज करनी है. सबसे पहले बैटरी उतारेंगे. विल रिमूव द बैटरी. दे आंट एनी सिम कार्ड है नहीं वहाँ पे. इनको साइड पे रख देंगे. अब इसके स्क्रू खोलेंगे. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 स्क्रू हैं जी. इसके वो खोलेंगे. 18 स्क्रूज विल ओपन इट क्विकली जस्ट नाउ. ओ भाई साहब यार सब्सक्रिप्शन दे दो. आप लोगों की बड़ी मेहरबानी. अभी तो आगे जाके वॉच टाइम का रोला बनना है, तो मेहरबानी करो कि सब्सक्रिप्शन दो यार. प्लीज़ माई फ्रेंड्स, माई ब्रदर्स, आई नीड सब्सक्रिप्शन. स्टिल वॉच टाइम इज़ फार अहेड. I need to get subscription. Please help me to get subscriptions. So after removing 18 screws, we're going to open this. There must be clips. इसके क्लिप होने चाहिए. इसको यहाँ से हम खोलेंगे किसी ना किसी साइड से. ये क्लिप हैं जी. ये खुल जाना चाहिए अब यहाँ से. Should be open from the sides. Be careful, there are SIM readers there. We don't want to damage that. This comes off. There is a main flexi of the LCD. SIM readers देख के खोलिए, जोर लगाइएगा. और ये स्टिकर है, ये मेन LCD की फ्लेक्सी. अब नीचे से खोलेंगे. सेम वैसे ही क्लिप होंगे और रिंगर होगा इसमें मोस्ट प्रोबेबली. There must be ringer inside here. We'll open it from the bottom also because I see that there is another flexi. ये दूसरी फ्लेक्सी है जो आजकल नोकिया वगैरह में आती है. एंड विल रिमूव दिस स्टिकर. अब ये स्टिकर उतारेंगे हम. अगर ना उतरे आसानी से तो इसको हीट अप कर लीजिए. इफ़ यू कांट टेक इट आउट इजीली देन हीट इट अप जी. तो इसको थोड़ा सा साइड से स्टिकर को उठा लें. मैंने हीट वगैरह नहीं किया. यहाँ से इसको मैंने फ्लेक्सी को ऊपर किया था, ये ऊपर उठ गया. जस्ट पिक अप द स्टिकर अ लिटिल बिट. आई डिडंट हीट इट अप. You should not have to, but in case if you need you can. So once it's removed, जब ये उतर जाएगा तो आपको नज़र आ जाएगा जी कि ये फ्लेक्सी नीचे जा रही है. अब इस फ्लेक्सी को उखाड़ लेते हैं. when the sticker will be removed, you can see the flexi is going in between this. We'll remove this strip. Now we're going to heat up to remove the LCD quickly. अब मैं इसको हीट दूंगा ताकि इसकी LCD उतर जाए. ये गर्म हो जाए थोड़ी सी, इतनी कि आप इसको उठा सकें किसी भी साइड से. मेरी वाली टूटी हुई थी, तो मैंने इस साइड से घुसा दिया इसको. वंस इट इज़ हॉट इनफ दैट इट्स लूजन, जस्ट पुट योर ट्वीज़र बिकॉज माइन LCD was broken complete, so I just put on one side so it can loosen it up. There is that speaker grill, so keep an eye on that also. We gonna need it. ये इसकी स्पीकर की ग्रिल है, ये हमें इसकी ज़रूरत होगी. पता नहीं आपको नज़र आ रही कि नहीं, ये ब्लैक पार्ट, इसकी हमें ज़रूरत होगी. इसके ऊपर नज़र रखिएगा. तो ये LCD आपकी उतर आई है अब पूरी. अब ये हम इसको खींच लेंगे, इसकी जो LCD की स्ट्रिप थी. और बाकी जो रिमेनिंग अगर कुछ थोड़े से शीशा या ग्लू रह जाता है वो हम इसको साफ़ कर लेंगे अब जल्दी से. I'll clean to remove the remaining pieces of glass. If there are any left on yours, you also do that and remove the glue so we can apply the fresh one. I need subscriptions my brothers. Please give me subscription. ओ भाइयों सब्सक्रिप्शन दे दो, बहुत ज़रूरत ही की है. अच्छा जी, अब हम इसकी पुरानी LCD से ये ग्रिल उतारेंगे. ये थोड़ी सी सख्त लगी है तो इसको हम हीट कर लेंगे. नाउ वी गोइंग टू रिमूव दिस स्पीकर ग्रिल फ्रॉम द old LCD. It's a bit hard to remove it. I don't want to bend it, so I'm just gonna heat up from this side a little bit. After heating, it's coming off very easily. There we go. इसको हीट करने के बाद ये बड़ी आसानी से उतर आई है. हमारा ये पार्ट साफ़ हो गया हुआ है. अब हम इसको यहाँ रखेंगे और इसके ऊपर LCD लगाएंगे. Now we'll put it here and we'll put the new LCD. I've tested it. I always tell you that to test it, then you can remove these stickers and stuff. इसको टेस्ट कर लीजिए लगाने से पहले. मैंने कर ली हुई है. मैं हमेशा यही कहता हूँ ताकि बाद में कोई गारंटी वारंटी का जो है ना वो सप्लायर ना इशू बनाए कि आपने ये स्टिकर उतार दिए. यहाँ बहुत सख्त है ये चीज़.
अगर आप स्टिकर वगैरह उतार दो या वारंटी सील वगैरह उतार दो तो वापस नहीं करते. सो जस्ट टू बी ऑन सेफ साइड प्लीज़ चेक इट बिफोर यू पेस्ट इट. ये इसका क्लिप लग जाएगा जी. जस्ट पुश द क्लिप इन देयर. You can hear that tick sound and at the bottom as well. नीचे वाली भी लगा दीजिए. लग गई है जी, बैठ गई है. अब हम इसका स्टिकर लगा देते हैं वापस. नाल पुट बैक द स्टिकर. If you need to put some glue, I hope it should not need any. कोई glue लगाने की ज़रूरत तो नहीं पड़नी चाहिए. बैटरी जब एक दो दफ़ा बंद करेंगे तो ये चिपक जाएगा आसानी से. Once you put the battery, it will stick onto it. Now I'll put the top cushion. You can hear the clips going in there. Now I'll put the bottom one. Now I'll put all the screws back. अब मैंने टॉप वाला, ऊपर वाला और नीचे वाला वो लगा दिया कुशन इसका. अब मैं सारे स्क्रू इसको लगाऊंगा. Meanwhile I'll put the battery also to switch it on. बैटरी लगा के मैं इसको ऑन कर लेता हूँ ताकि टाइम ज़ाया ना हो मज़ीद वीडियो पे. We don't want to waste any time more on the video. It's on. I will test it just now. अभी इसको मैं बंद कर लूँ फिर आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ जी. सारे स्क्रू लग गए हैं. और एज़ यूजुअल इसके ऊपर लगा हुआ पासवर्ड, वो हमें पता नहीं है तो हम इसको बस वैसे ही चेक कर लेंगे. All the screws are back. Back cover is back. It has a password, so I'm just gonna check the LCD like that. Back, emergency, center, home button, side button. Now we can remove all the plastic. So this is basically how we change the LCD on C10 Nokia. ये जी ऐसे हम C10 Nokia के ऊपर LCD चेंज करते हैं. अभी इसको मैं ग्लू लगा देता हूँ साइडों में. I'll put glues around it so it can hold it. Please, I need subscription guys. Give me subscription. मुझे सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत है भाई साहब. दीजिए मुझे सब्सक्रिप्शन. होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी. अभी मैं इसको सिर्फ ग्लू लगा के बंद करूँगा, वो भी मैं दिखा देता हूँ. प्लीज़ यार मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए इसको, कमेंट्स कीजिए. कोई क्वेश्चन है वो आंसर दूंगा आपको, कोशिश करूँगा जी. सो दिस इज़ हाउ वी गो पुट द ग्लू. ऐसे हम इसको जी ग्लू लगाएंगे. ऑल अराउंड इसके जाऊँगा मैं. तो अब मेरा ख्याल है वीडियो ख़त्म हो गई है. प्लीज़ यार फिर बार बार कहना सब्सक्रिप्शन दीजिए. होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी. थैंक यू very much. Until next time, goodbye. I'm just going to go all around with the glue and then I'll put rubbers around it. Thanks a lot. Until next time, bye.